आज सुबह से ही मुझे डोसा खाने की क्रेविंग हो रही थी। बनाना मेरे बस की बात नहीं, तो मैंने सिंपली ऑर्डर कर लिया। लेकिन जब बात आती है प्लेटिंग की, आई नेवर कॉम्प्रोमाइज। मेरे घर में हमेशा से ही स्टेनलेस स्टील के बर्तन यूज होते आए हैं, बट होनेस्टली आजकल हर चीज में इतनी मिलावट होती है कि समझ ही नहीं आता कहाँ से परचेस करें। तो बहुत रिसर्च करने के बाद मुझे एक ब्रांड मिला, शारदा मेटल्स। इनके स्टेनलेस स्टील ना सिर्फ प्रीमियम स्टील क्वालिटी के होते हैं, बल्कि ये खुद मैन्युफैक्चरर भी हैं। मतलब प्रीमियम एंड सेफ क्वालिटी, वो भी एफोर्डेबल प्राइस में। रिसेंटली मैंने इनका ये प्लेट सेट ऑर्डर किया। ये क्यूट एप्पल बाउल सेट, दो साइड डिश, बिग प्लेट्स और ये दो ग्लासेस। जेन्युइनली क्वालिटी टॉप नॉच, साइन, फिनिशिंग, वेट, एवरीथिंग फील्स प्रीमियम। तो अगर आप भी अच्छे और प्रीमियम क्वालिटी के स्टेनलेस स्टील यूटेंसिल खरीदना चाहते हो, तो मेरा कूपन कोड 225 सीट 10 का यूज करके शारदा मेटल से आज ही परचेस करो और पाओ एक्स्ट्रा 10% डिस्काउंट।